रोज़ी में बरकत के लिए जो शख्स ये चाहता है कि उसका माल बढ़ जाए और ये दुरूद शरीफ पढ़ा करे, जो शख्स ये चाहता है कि मेरी ख्वाहिश है, मेरी तमन्ना है, मेरी आरजू है कि मेरा माल बढ़ जाए, वो ये दुरूद शरीफ पढ़ा करे, अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मदिन अब्दिका व रसूलिका व सल्ले अलल मुमिनीन वल मुमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात। 115 मरतबा सुबह और शाम पढ़ने से रिज़्क में ऐसी बरकत और ऐसी फरावानी होगी कि उसके वहम व गुमान से भी अल्लाह उसको ज़्यादा अता फरमाएंगे।